बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जी व्यूज़, आज की जो हमारी वीडियो है वो है बुखार, नज़ला, ज़ुकाम और मौसमी बुखार के बारे में है। क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा बुखार और नज़ला ज़ुकाम लोगों को लग रहा है, जिसकी वजह से काफ़ी लोग परेशान भी हैं और उनके लिए जो आज की मेडिसन है वो बहुत ही अच्छा काम करती है और बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट रखती है। और आज की वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है क्योंकि आजकल मौसमी बुखार बहुत ज़्यादा सीज़नी बुखार चल रहा है, जिसके लिए हमारी आज की जो मेडिसन होगी वो आप लोगों के लिए बहुत ही काम की मेडिसन होगी। बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, नज़ला, ज़ुकाम और उसके बारे में आज की वीडियो है। जी व्यूज़, मैं डॉक्टर खुर्रम शहजाद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अली होमियो क्लिनिक। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप लोगों तक आसानी तौर पर पहुँचती रहे। जी व्यूज़, आजकल जो मौसमी बुखार चल रहा है बस उसके बारे में बात करेंगे, जिसकी वजह से काफ़ी लोग परेशान हैं। उनको नज़ला लग जाता है, बुखार हो जाता है, उनका गला ख़राब हो जाता है और साथ साथ बहुत शदीद किस्म की खांसी भी होती है, जिसकी वजह से उनके गले में दर्द होता है। तो उसके बारे में आज बात करेंगे क्योंकि आजकल मौसमी बुखार चल रहा है, सीज़न काफ़ी मौसम चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से लोगों के ज़ुकाम, खांसी, बुखार हो रहा है और लोग इस वजह से काफ़ी परेशान हैं। और हमारे पास भी काफ़ी सारे दिन में मरीज़ आते हैं जो ये शिकायत करते हैं कि हमें बुखार है, नज़ला है, ज़ुकाम है। तो मैंने सोचा क्यों ना उसके बारे में आज बात की जाए और लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन वीडियो बनाई जाए, जिसके बारे में आज की हमारी जो मेडिसन होगी वो होम्योपैथी की बहुत ही बेहतरीन मेडिसन होगी, जो इन तमाम अलामात के लिए बेहतरीन काम करती है, जिसमें नज़ला है, ज़ुकाम है, बुखार है और शदीद किस्म की खांसी है। तो जी व्यूज़, उसके लिए जो हमारी होम्योपैथी मेडिसन है वो है आर्सेनिकम एल्बम। आर्सेनिकम एल्बम 30 में इस्तेमाल करनी है। इसके 10-10 ड्रॉप सुबह, दोपहर, शाम 1 घूंट पानी में इस्तेमाल करने हैं, क्योंकि आर्सेनिकम एल्बम में मरीज़ को जो बुखार, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम इसकी तमाम अलामत पाई जाती हैं। और इसमें जो मरीज़ को शदीद किस्म की खांसी होती है, इसकी जो अहम अलामत है वो है आधी रात को शदीद किस्म की खांसी होती है, जिसमें मरीज़ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। क्योंकि आधी रात को खांसी जो होती है उसके लिए जो हमारी आर्सेनिकम एल्बम है वो बहुत ही अच्छा काम करती है और बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट रखती है। तो इसमें मरीज़ के जो और भी अलामात हैं उसमें मरीज़ को बहुत ज़्यादा सर्दी लग सकती है, इसके साथ साथ मरीज़ को खांसी बहुत शदीद हो सकती है, इसके साथ बुखार भी हो सकता है, फ़ीवर भी हो सकता है और इसके साथ साथ मरीज़ जो है वो वक्फे से थोड़ा थोड़ा करके पानी बार बार पीता रहता है और उसके जिस्म में कमज़ोरी हो जाती है, बेचैनी हो जाती है। तो इसके साथ साथ आप लोग अपनी डाइट में अच्छी खुराक लें, लिक्विड चीज़ें इस्तेमाल करें, यखनी का इस्तेमाल करें, फ्रूट्स का इस्तेमाल करें, ताकि आप लोगों को जो वीकनेस होती है या कमज़ोरी होती है वो भी ना हो। मेडिसन के साथ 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 अपनी अपनी डाइट बेहतर रखनी चाहिए ताकि आपका इम्यून सिस्टम बेहतर रहे और आप लोग इस मौसमी बुखार से बच सकें और सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकें। तो जी व्यूज़, जो हमारी आर्सेनिकम एल्बम है उसमें ये तमाम अलामत पाई जाती हैं, जिसमें फ़ीवर, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी, ख़ास तौर पर जो शदीद किस्म की खांसी होती है उसके बारे में हमारी जो वीडियो है वो बहुत ही अच्छी है। इसमें जो हमारी आर्सेनिकम एल्बम है वो 30 में इस्तेमाल करनी है, बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट रखती है, बहुत ही काम की मेडिसन है। आप लोग ज़रूर आजमाइएगा। और अगर आप लोगों को ज़्यादा कोई मसला बन रहा है या इन अलामात के अलावा भी कोई अलामत है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें, डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक ही मेडिसन इस्तेमाल करें ताकि आप लोगों को और कोई मसाइल या परेशानी ना बन सके। तो अपनी डाइट का ख़ास ख्याल रखें, यखनी का इस्तेमाल करें, जूसेस का इस्तेमाल करें, फ्रूट का इस्तेमाल करें, ताज़ा सब्ज़ियाँ इस्तेमाल करें और साथ साथ जो आर्सेनिकम एल्बम है वो इन अलामात के लिए जो मैंने अलामात बताई हैं उनमें बहुत ही अच्छा काम करती है, ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। और अगर इन अलामात के अलावा कोई मसला हो या कोई परेशानी हो तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें और उसके मशवरे के मुताबिक ही कोई मेडिसन इस्तेमाल करें। तो जी व्यूज़, आज की जो हमारी वीडियो है वो यही थी और आप लोग दुआ में ज़रूर याद रखिएगा, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और साथ साथ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि और साथ में कमेंट्स भी अच्छा सा डालें और बताएं कि आप लोगों को हमारी वीडियो कैसी लगती है। और दुआ में ज़रूर याद रखें। आपकी दुआओं का तलबगार डॉक्टर खुर्रम शहजाद। अल्लाह हाफ़िज़।